अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर जमशेद अरशद और आप देख रहे हैं सेहत की दुनिया। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है खांसी। खांसी में कौन कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं और उनकी सिम्टम्स क्या हैं, आज हम इस बात बयान करेंगे। सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट। सर्द और खुश्क हवा की वजह से खांसी का आना और इसके साथ बेचैनी और बुखार भी पाया जाता है। अगली मेडिसिन जिसका हम जिक्र करेंगे वो है ब्रायोनिया। इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है और मरीज़ खांसते वक्त सीने पे हाथ रख लेता है ताकि खांसी करने से तकलीफ़ में इजाफा ना हो। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है रियोमैक्स। खुश्क खांसी, सर्द हवा की वजह से खांसी का बढ़ना और मरीज़ नाक और मुंह लपेट के रखता है और इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है। अगली मेडिसिन जिसका हम जिक्र करेंगे वो है कास्टिकम। कास्टिकम में भी खुश्क खांसी पाई जाती है। ठंडा पानी पीने से खांसी में कमी आती है और खांसते हुए मरीज़ का पेशाब खारिज हो जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन हायोसेमस है। इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है। खांसी रात को ज़्यादा आती है और उठकर बैठने से खांसी में कमी वाक़या होती है। अगली मेडिसिन है अग्नेशिया अमारा। इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है और खांसी करते करते मरीज़ की ख्वाहिश जो है ना वो खांसी करने की बढ़ती रहती है। नेक्स्ट मेडिसिन है स्पॉन्जिया। इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है और मरीज़ सांस लेते वक्त ऐसे महसूस होता है जैसे वो असफंज में सांस ले रहा है और खांसी करते वक्त आरे किसी आवाज़ सीने में से आती है। नेक्स्ट मेडिसिन है ब्रेटाकारम। ब्रेटाकारम में खुश्क खांसी और साथ बढ़े हुए टॉन्सिल्स इसमें पाए जाते हैं। नेक्स्ट सबसे आखिर में हम जिस मेडिसिन का जिक्र करेंगे वो है फास्फोरस। इसमें भी खुश्क खांसी पाई जाती है। खांसी शाम से लेके आधी रात तक खांसी में ज़्यादती होती है और दाईं तरफ लेटने से खांसी में कमी आती है। अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।